क्या आप विंटर में ड्राई हवा से परेशान हो, स्किन खिंच रही हो, नोज ब्लॉक हो रहा हो? तो एक काम कीजिए, एक छोटा सा ह्यूमिडिफायर रूम में हल्का मॉइस्चर ऐड करता है और वैसे ही कंफर्ट आ जाता है। और अगर घर में हीटर चलता हो, बेबी रूम ड्राई हो जाता हो, सीरियसली ये मस्ट हैव है। ब्रीदिंग स्मूथ होती है, सर्दी खांसी में रिलीफ मिलता है, स्किन भी सॉफ्ट रहती है। और अगर आप प्लांट्स लवर्स हो, आपके इंडोर प्लांट्स भी फ्रेश दिखने लगते हैं। इंडिया के बेस्ट ह्यूमिडिफायर्स निश डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, एक बार जरूर चेक कर लेना, काफी हेल्पफुल रहेंगे। अगर ये इन्फो यूजफुल लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी और हेल्पफुल वीडियोस मिलती रहेंगी।